आप देख रहे हैं आजाद न्यूज। हैदराबाद में शदीद बारिश के बाद अमीरपेट मेट्रो स्टेशन के करीब पानी में फंसी एक एम्बुलेंस और एक ट्रैवल बस को हाइड्रा की डिजास्टर रेस्पॉन्स फोर्स डीआरएफ के अमला ने फौरी कार्रवाई करते हुए ढकेलकर पानी से बाहर निकाला। आईनी शाहिदीन के मुताबिक सड़क पर जमा बारिश के पानी की वजह से ट्रैफिक बुरी तरह मुतासिर हुआ और एम्बुलेंस समेत कई गाड़ियां फंस गई। डीआरएफ के अहलकारों की बरवक्त कार्रवाई ने एक बड़े हादसे को टाल दिया। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। ऐसे ही अहम और खास खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी जरूर करें।